पूर्णिया के एक निजी क्लिनिक में मरीज की मौत के बाद परिजनों ने घंटों हंगामा किया। परिजन का आरोप है कि हॉस्पिटल में डॉक्टर की जगह स्टाफ ही इलाज करते हैं। सही इलाज नहीं होने की वजह से मरीज की मौत हो गई। साथ ही परिजनों ने आरोप लगाया कि मौत के बाद भी बिना पूरा पैसा लिए मरीज का शव नहीं दिया। जा रहे थे ऐसी रूम वहाँ देखने के लिए मना करता, नहीं जाता, जाने देते। गेटमान जो है घुमा देते, बराबरे जाते थे। वो तो अपना थी। हुआ क्या था? तो वही जो ठंडा लगा था उसके कारण। चलो क्या नाम है तुम्हारा? हमने नहीं गैलेक्सी में उसका जो जांच रिपोर्ट है 2 तारीख को एडमिट हुआ। वहाँ वो जो है रिपोर्ट उसका पूरा खराब होते गया। रिपोर्ट देखने के बाद हम लोग को डाउट हुआ। डॉक्टर को पूछे कि भाई आप मेरा पेशेंट को तो खराब कर रहे हैं। तब बोलता है कि जहाँ आप होता है लेके जाइए। और पोजीशन तो इसका खराब कर दिए, कहाँ लेके जाएंगे? यहाँ क्या हुआ? यहाँ लाके एडमिट कराए। तो डॉक्टर अमित कुमार बोला कि जो है 2 दिन में जो है रिकवर हो जाएगा पेशेंट। सही कर देंगे। हाँ, ठीक कर देंगे। एडमिट करवा दिए यहाँ। एडमिट करवाने के बाद फिर जो है पेशेंट हमारा बिगड़ना शुरू हो गया। तो रात ने फ़ोन किया कि जो पेशेंट आपका जो है ख़राब हो गया है। घर से यहाँ से आदमी फ़ोन किया कि पेशेंट जो है नर्वसा गया है। तो हम आकर के देखे पेशेंट को। पेशेंट तो पूरा एकदम ख़त्म था। बीमारी क्या थी? बीमारी लोग बताता कहाँ है? क्या मतलब बीमारी ये लोग तो 4-5 हॉस्पिटल खोला है पूर्णिया में। ये लोग खाली पैसा का उगाही करता है। यहाँ तो नादान लोग, बिना पढ़ा लिखा, बिना जानकार लोग आता है और सबको अच्छा पेशेंट है उसको ले जाएगा आईसीयू में। तो अच्छा, बीमारी पता नहीं चली पेशेंट आपका। यहाँ तो जितना अटेंडेंस था सब तो एकदम जाहिल जपट है। कोई पढ़ा लिखा तो था नहीं, सब जाहिल जपट है। और सबको बोला कि ठीक हो जाएगा। अब बिल जो है 23,000-25,000 डेली हॉस्पिटल का खाली बिल है, दवाई छोड़ करके। बीमारी का पता नहीं है। यहाँ लगभग 5 दिन रहे हैं। कितना पैसा आप जमा कर चुके थे? यहाँ लगभग लाख रुपया से ऊपर हो गया है। दवाई लगा करके 1.5 लाख रुपया खर्चा हुआ है। मगर पेशेंट आपका नहीं बचा? नहीं, पेशेंट वही ना, पेशेंट अभी डेथ कर गया। तो इस स्थिति में आप लोग क्या कर रहे हैं? डॉक्टर से बात भी कोई? डॉक्टर अभी नहीं ना है यहाँ। तो स्टाफे लोग जो है ना, रुकिए ना भाई, आप लोग काहे बोलते हैं? क्या मांग क्या है? मेरा मांग यही था कि आप जब मेरा पेशेंट को ठीक नहीं कर सके तो हमारा पैसा लौटा दीजिए। उसको 6 बजे सुबह से कहते 11 बज गया। पूरा पेमेंट लेकर के ही जो है दम छोड़ा ये लोग। तो पूरा पेमेंट जब ले लिया तो मेरा पेशेंट को तुम जिंदा में भेजेगा हॉस्पिटल से कि मार के भेजेगा? हालत में लिया था उस हालत में भेजना चाहिए। जब पैसा तुम पेमेंट लिया आज 12 तारीख को, तो 12 तारीख को जिंदा पेशेंट देगा हमको कि मरा हुआ पेशेंट देगा? डॉक्टर से कोई भी बात नहीं हुई है? डॉक्टर तो रहते ही नहीं है यहाँ। तो ये लोग स्टाफ लोग काम करता है, भाड़ा पर का आदमी रखा है। ये लोग कहाँ कमा रहा। कहाँ घर था पेशेंट का?